तो क्या गाइस, पहले यहाँ पे साउंड देखिए। देखा, सुना, ये कुछ भी नहीं, एक क्लिक में आप सब डाउनलोड करके अपनी इंस्टाग्राम वीडियो, अपनी यूट्यूब वीडियो, सब कॉमेडी वीडियो में आप है ना चुटकियों में वायरल कर सकते हैं। उसमें कुछ भी नहीं है। तो आपको है ना वो यूट्यूब गूगल पर जाके आपको वेबसाइट सर्च मारनी है। वहां पे जाके वो साउंड डाउनलोड करके फिर आपको एडिटिंग में जाके एडिटिंग करना है और आप रील आपकी वायरल हो जाएगी। इसमें सब साउंड आ जाते हैं। तो चलो स्क्रीन पर, और लाइक से सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को लाइक से सब्सक्राइब कर लेना। कि चलो स्क्रीन पर, तो चलो अभी हम स्क्रीन पर आ गए। अभी आपको कुछ नहीं, क्रोम ब्राउजर ओपन करना है। वहां पे देखो मैंने जो नेम सर्च मारा ना, वो आपको है ना फक्त नेम सर्च मार लेना है। वो नेम सर्च मारने के बाद आप सबके सामने ऊपर आ जाएगा, उस पर क्लिक करना है। देखो ये पहले नंबर का जो लिंक है उस पर आपको टैप करना है। नीचे का तो फेल है, बेकार। आपको पहले वाला ट्रिक को अभी आप सब साउंड सुनिए, इन सब का साउंड सुनिए, कैसी कैसी क्वालिटी का साउंड आता है। सब बढ़िया बढ़िया सी क्वालिटी का साउंड आ जाता है, बहुत बढ़िया वाली, बहुत ही बढ़िया वाली साउंड आ जाता है। आप सब देखो, सुनो कैसा बढ़िया बढ़िया। अभी है ना इंस्टाग्राम पर वीडियो, आप सब इन साउंड को इंस्टाग्राम और यूट्यूब पर कॉमेडी वीडियो में कोई भी स्टेप में आप सब सड़ा है ना, Hey, bro, you got a phone वायरल call. करा सकते हैं। ऐसा बढ़िया बढ़िया वाले साउंड है। ये साउंड है ना आप सब भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें एक क्लिक में बढ़िया वाले साउंड डाउनलोड कर सकते हैं। एक क्लिक में बढ़िया बढ़िया साउंड डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें कुछ भी नहीं है, उस पर टैप करना है लिंक पर। देखो मेरे को ये साउंड डाउनलोड करना है तो उस पर मैंने टैप किया। देखो दूसरा नंबर का नीचे से दूसरा नंबर को उसको दबा देना। ऊपर देखो डाउनलोड हो गया है, अपना अपना डाउनलोड होके ऊपर आ गया है। उसको फिर क्या, उसको कुछ भी नहीं करना है।